हे गाइस, वेलकम बैक टू माय मिनी ब्लॉग। सो आज का मौसम मैं आपको दिखाती हूँ कि कितना अच्छा हो रहा है। सो गाइस, आप लोग देख सकते हो कि हमारे यहाँ पे हो रही है बारिश और यहाँ पे देखो ये टीन यहाँ पे थी, उड़ के यहाँ आ गई है। इतनी ज़ोर से आंधी आई थी और बारिश हो रही है और मैं यहाँ रील बनाने के लिए आई थी। ये देखो मेरा स्टैंड, इस साइड थोड़ी बारिश नहीं है तो यहाँ पे मैंने रील बना ली। सो आप लोग देख सकते हो और ज़ोर से बारिश आ गई है और मैं यहाँ नहा रही हूँ मस्त, और मेरा चश्मा सारा गीला हो गया है। तो मैं नेचर एंजॉय करती हूँ, बारिश एंजॉय करती हूँ। आप कमेंट सेक्शन में बताना कि आपके वहाँ बारिश हो रही है कि नहीं हो रही है, ठीक है। सो आज का मिनी ब्लॉग यहीं तक था। हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना और एंजॉय करना। रेन आप लोगों के वहाँ भी आ रही होगी, है ना। बाय बाय, टेक केयर।